कभी उरी, कभी सुकमा तो कभी पुलवामा। क्यों हर बार रोती है कोई पत्नी तो कोई माँ। कब तक वो बच्चे अनाथ होते रहेंगे, क्या कभी सुरक्षित होगी अपनी भारत माँ। नमस्कार, सलाम करता हूँ उन सभी जवानों को जो देश सेवा में अपना जीवन समर्पित कर देते हैं। मेरी आज की कविता एक ऐसे ही सैनिक की कहानी है जो अपनी अंतिम सांसें गिन रहा है और उसे खुद दुख इस बात का है कि कुछ वादे उसने ऐसे किए थे जिसे अब वो पूरा नहीं कर सकता। तो आइए सुनते हैं उस जवान की कहानी, मेरी जुबानी। मौत से सौदा तो मैंने जन्म लेते ही कर लिया था। अब उम्र भर देश की सेवा करूँगा, ये मैंने खुद से वादा कर लिया था। अपनी मौत का गम नहीं है मुझे, गम इस बात का है कि लौट कर आऊँगा मैं माँ, ये मैंने क्यों कह दिया था। छोटा था मैं जब कोई चार कंधे मेरे पापा को तिरंगे में लपेट के ले आए थे। बहुत रोया था उस दिन, साथ ही गर्व भी था कि मेरे पापा वतन के लिए खुद की कुर्बानी दे गए थे। एक दिन उनकी तरह बन कर दिखाऊंगा, ये मैंने सोच लिया था। उनकी बराबरी नहीं कर सका मैं, पर इस बात का गम नहीं है मुझे गम तो इस बात का है कि माँ को अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगा, ये मैंने क्यों कह दिया था। पता है मुझे कि मेरी माँ किसी कोने में बैठकर अपने बेटे का इंतज़ार में आंसू बहा रही होगी। पता है मुझे कि मेरी बहन राखी की थाल सजाकर मेरा इंतज़ार कर रही होगी। पर क्या करूं, भारत माँ की रक्षा करूंगा, ये वादा भी तो मैंने करा था। बहन के साथ खूब मस्ती की थी मैंने जब पिछली बार घर आया था। उस 4 दिन की छुट्टी में न जाने हमने कितनी बार झगड़ा किया था। अब तो दोबारा लड़ भी नहीं पाऊंगा, पर इस बात का गम नहीं है मुझे। गम तो इस बात का है कि अगली राखी पर जरूर आऊँगा, ये मैंने क्यों कह दिया था। इश्क तो मैंने मिट्टी में बचपन से ही कर लिया था, पर एक और थी जिसको मैंने अपना दिल दे दिया था। सोचा था इस पगली के साथ सारा जीवन गुजार दूंगा, अब तो मिल भी नहीं पाऊंगा मैं उससे। पर गम इस बात का नहीं था मुझे, गम तो इस बात का है कि मेरा इंतज़ार करना फिर आऊँगा, ये मैंने क्यों कह दिया था। फौजी, एक देश का फौजी, जब ये शब्द सुनते हैं ना तो दिल में एक सैल्यूट करने का मन करता है फौजी को। और जब भी हम उन्हें कहीं रास्ते में देखते हैं तो हमारा हाथ खुद ब खुद उठ जाते हैं उन्हें सैल्यूट करने के लिए। लेकिन क्यों? क्योंकि हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं। वो अपने परिवार को छोड़कर, उनसे दूर रहकर, उस माँ को छोड़कर जिसने उन्हें बचपन से पाला है, उस बाप को छोड़कर जिसने उन्हें बचपन सिखाया है, उस भाई बहन के साथ छोड़कर जिसके साथ उन्होंने बचपन में खेला है। अब जब बड़ा हुआ तो अपने देश की सेवा करने के लिए निकल पड़ा। लेकिन क्या सोच रहा था वो जब वो देश की सेवा करने के लिए जा रहा था? क्या थे उसके मन में ख्यालात, क्या उसके मन में चल रहा था? आज उसी को लेकर हम एक शायरी लेकर आए हैं। एक शायरी के थ्रू बताने की कोशिश करेंगे कि जब एक इंसान फ़ौजी बनता है तो उसके मन में वो जर्नी कैसी होती है, वो क्या सोचता है उस कैंप तक जाने से पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं मुकेश शायरी। यकीनन ये शायरी काफ़ी समय बाद आई है। शायरी का सिलसिला बीच में रुक गया था, लेकिन अब ये थमेगा नहीं। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली और अच्छी शायरियाँ आप सुन सकें। तो चलिए ज़्यादा समय ख़राब न करते हुए शुरू करते हैं आज की शायरी, जिसका टाइटल है फ़ौजी हूँ मैं देश का। करम निभाने चला हूँ अपने, कुछ नाते पीछे छोड़ दिए हैं। करम निभाने चला हूँ अपने, कुछ नाते पीछे छोड़ दिए हैं। नया नाता जोड़ना है मुझे, इसलिए शायद अपनों के दिल तोड़ दिए हैं। करम निभाने चला हूँ अपने, कुछ नाते पीछे छोड़ दिए हैं। नया नाता जोड़ना है मुझे, इसलिए शायद अपनों के दिल तोड़ दिए हैं। बचपन से मनमौजी था मैं,
बचपन से मनमौजी था मैं, जिंदगी था मेरा ऐश का। बचपन से मनमौजी था मैं, जिंदगी था मेरा ऐश का। मर मिटना है मुझे अपने देश के लिए, क्योंकि अब फौजी हूँ मैं देश का। मंजिल पर पहुँचने का इंतज़ार है, मंजिल पर पहुँचने का इंतज़ार है, वो पल भी कितना हसीन होगा। मंजिल पर पहुंचने का इंतज़ार है, वो पल भी कितना हसीन होगा। वो वर्दी जब पहन कर निकलूँगा और तिरंगे की चमक से मेरा आँख रंगीन होगा। मंजिल पर पहुंचने का इंतज़ार है, वो पल भी कितना हसीन होगा। वो वर्दी जब पहन कर निकलूँगा और तिरंगे की चमक से मेरी आँखें रंगीन होगा। सुख शांति रखनी है मुझे अपने मुल्क में, सुख शांति रखनी है मुझे अपने मुल्क में। जो अशांत कर दे दुश्मन की सेना को, बनना है कारण मुझे उस कलेश का। लाइन फरमाइएगा। सुख शांति रखनी है मुझे अपने मुल्क में, जो अशांत कर दे दुश्मन को, बनना है मुझे कारण उस कलेश का। मर मिटना है मुझे अपने देश के लिए, क्योंकि फौजी हूँ मैं देश का। लड़कर आऊं जब दुश्मन से, लड़कर आऊं जब दुश्मन से, जीत का सहरा मेरे सर पर हो। हर कोई यही सोचता है ना। लड़कर आऊं जब दुश्मन से, जीत का सहरा मेरे सर पर हो। यहाँ तो खुशियाँ होगी ही, अब खुशियाँ मेरे घर पर हो। लड़कर आऊं जब दुश्मन से, जीत का शहरा मेरे सर पर हो। यहाँ तो खुशियाँ होगी ही, अब खुशियाँ मेरे घर पर हो। डटकर करूँ हर पल मुकाबला, डटकर करूँ हर पल मुकाबला। हीरो बन जाऊं अपने बेस का, डटकर करूं हर पल मुकाबला। हीरो बन जाऊं अपने बेस का। मर मिटना है मुझे अपने देश के लिए, क्योंकि फौजी हूं मैं देश का। यह आखिरी लाइन जरूर सुनिएगा। कभी लग भी जाए गोली मेरे सीने में, कभी लग भी जाए गोली मेरे सीने में, मरते दम तक दुश्मन को ना जीतने दूंगा। एक देश के लिए इतना प्यार सिर्फ एक फौजी भाई में हो सकता है। कभी लग भी जाए गोली मेरे सीने में, मरते दम तक दुश्मन को ना जीतने दूंगा। हाथ में जो तिरंगा है मेरे, उसे मैं ना कभी झुकने दूंगा। संभाल लेना मेरे अपनों को, संभाल लेना मेरे अपनों को। कहाँ उसके अंदर जोश था सरफरोश का। संभाल लेना मेरे अपनों को, कहना उसके अंदर जोश था सरफरोश का। मर मिटा है आज वो अपने देश के लिए, क्योंकि फौजी है वो देश का, क्योंकि फौजी है वो देश का।